वेलकम टू अवर चैनल स्टडी भारती। फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है कफ एंड इट्स ट्रीटमेंट। तो आज हम देखते हैं कि जो कफ है वो कैसे प्रोड्यूस होती है, कफ का मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या है, कफ की प्रोसेस क्या है, कैसे कफ इंड्यूस होती है और उसके क्या क्या ट्रीटमेंट है, हम कफ को कैसे रिड्यूस कर सकते हैं। तो चलिए आगे देखते हैं। कफ इज ए प्रोटेक्टिव रिफ्लेक्स। ये क्या है? प्रोटेक्टिव रिफ्लेक्स है। नॉर्मली आपको ऐसा लगता होगा कि यार बहुत ज्यादा कफ हो रही है, कफ हो रही है, तो वो हमारा एक बॉडी का एक मैकेनिज्म भी है, एक प्रोसेस है जिसके थ्रू हमारी बॉडी खुद को प्रोटेक्ट भी करती है। जैसे कोई भी इरिटेंट हमारी जब एयर पाइप में आ जाता है, ट्रेकिया में आ जाता है, ब्रोंकस में आ जाता है, तो हम क्या करते हैं, उसको कफ करके एक्सेल आउट करने की कोशिश करते हैं ताकि वो हमारी बॉडी से बाहर निकल सके और हमारे लंग्स के अंदर वो ना जा सके, जिससे वो और ज्यादा इरिटेशन कॉज करेगा। तो कफ इट्स अ प्रोसेस और पर्पस बीइंग एक्सपल्शन ऑफ रेस्पिरेटरी सिक्रीशन। तो ये क्या करता है? एक्सपल्शन करता है रेस्पिरेटरी सिक्रीशन का। और फॉरेन पार्टिकल फ्रॉम एयर पैसेज, और फॉरेन पार्टिकल्स का भी ये क्या करता है? एक्सपल्शन करता है। कहां से? एयर पैसेज के थ्रू ये एक्सपल्शन करता है। इट प्रोटेक्ट द लोअर एयरवे फ्रॉम द एस्पिरेशन ऑफ फॉरेन पार्टिकल। ये क्या करता है? हमारे लंग्स को, जैसा कि मैंने पहले ही बताया, हमारे लंग्स को क्या करता है? प्रोटेक्ट करके रखता है, लोअर एयरवे को प्रोटेक्ट करके रखता है फ्रॉम द एयरवे ऑफ फॉरेन पार्टिकल। फॉरेन पार्टिकल के एयरवे से प्रोटेक्ट करके रखता है। कफ में बी इनिशिएटेड आइदर वॉलंटियरली और रिफ्लेक्सिवली। ये क्या है? वॉलंटियरली और इनवॉलंटियरली दोनों प्रोसेस के थ्रू इनिशिएट होती है। इसकी जो प्रोसेस है, इनिशिएशन है, हमारे कंट्रोल में भी है और हमारे कंट्रोल में नहीं है। देखिए, कभी कभी कुछ इरिटेंट सा जब हमारी ट्रेकिया में फील होने लगता है तो हम क्या करते हैं? कफ करते हैं और उस इरिटेंट को हम एयर पैसेज से एक्सपल्शन करने की कोशिश करते हैं। लेकिन कई बार जब अचानक से हमारी बॉडी कफ इंड्यूस करती है तो वो क्या है? हमारे कंट्रोल में नहीं है। तो ये हम कह सकते हैं कि ये वॉलेंटियरली और इनवॉलेंटरली दोनों तरह से एक्ट करता है। फ्रीक्वेंसी क्या होती है कफ की? नॉर्मली फ्रीक्वेंसी जो है, जो रेट है, वो 2.5 कफ पर मिनट का हम हमारा होता है। लेकिन इन ए हेल्दी पीपल जो फ्रीक्वेंसी होती है वो 24 आवर पीरियड में इज फाउंड टू बी लेस देन 16 कफ होती है। और चिल्ड्रन के अंदर तो ये और भी कफ होती है, 11 कफ पर 24 आवर्स की इसकी फ्रीक्वेंसी होती है। अब हम बात करते हैं कफ किस टाइप की हो सकती है। देखिए, एक्यूट कफ होती है जब आपकी जो खांसी है, जो कफ है, वो 3 वीक से कम में ठीक हो जाए तो उसको हम कहते हैं एक्यूट कफ। और अगर उसका जो टाइम पीरियड है वो इंटरवल जो है 3 to 8 वीक्स का है तो उसको हम कहते हैं सब एक्यूट कफ। और एक होती है क्रोनिक कफ जो मोर देन 8 वीक्स की होती है। देखिए, आपको कभी डॉक्टर्स ने एडवाइस किया होगा कि अगर 3 हफ्ते से ज्यादा की खांसी है तो आपको अपने कफ का या आपके म्यूकस सिक्रेशन का टेस्ट जरूर कराना चाहिए, क्योंकि वो टीबी का कारण भी होता है। तो ये क्या हो जाती है? क्रोनिक कफ हो जाती है मोर देन 8 वीक्स। कॉजेज क्या क्या होते हैं कफ के? सबसे पहले होते हैं इरिटेंट्स लाइक स्मोक, फ्यूम्स, डस्ट। उसके बाद डिसीज कंडीशंस भी होती हैं लाइक सीओपीडी, क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिसीजेस होती हैं, ट्यूमर होता है, इन्फ्लुएंजा इन्फेक्शन भी होता है जो कि कफ का कॉज है। और उसके साथ साथ कोरोना वायरस, कोरोना वायरस का स्पेशल एक जो सिम्टम है वो कफ है, स्नीजिंग है। कोरोना वायरस जो आजकल बहुत ज्यादा जो है हमारे सराउंडिंग्स में है, तो कफ भी उनमें से एक सिम्टम है कोरोना वायरस का। आगे देखिए, ये है प्रोसेस, ये रिफ्लेक्स आर्क जिसको हम कफ रिफ्लेक्स आर्क भी कहते हैं। लाइक जो स्टिमुलाई है, जो फॉरेन पार्टिकल है, वो आया हमारे लैरिंग्स के थ्रू या ट्रेकिया में या ब्रोंकस में चला जाता है। उसके थ्रू वहां से क्या होता है? सिग्नल जाते हैं एफरेंट लिप्स के थ्रू, वेगस नर्व होती है, वहां से हमारा जो मेडुला ऑब्लोंगेटा में कफ सेंटर है, याद रखिएगा कफ सेंटर कहां पर है? मेडुला ऑब्लोंगेटा में है। वहां तक जाते हैं सिग्नल और फिर मोटर न्यूरॉन के थ्रू सिग्नल आते हैं लेरिंजियल और रेस्पिरेटरी मसल्स के पास। और रेस्पिरेटरी मसल्स और लेरिंजियल मसल जो है वो क्या करती है? कफ प्रोड्यूस करती है, ताकि जो भी ये स्टिमुलाई आई है, जो भी एंटीजन आया है, जो भी ये फॉरेन पार्टिकल आया है, उसको क्या कर सके? एक्सेल कर सके, उसका एक्सपल्शन कर सके विद और विदाउट म्यूकस सिक्रीशन।
विद और विदाउट म्यूकस सिक्रीशन। देखिए आप लोग जानते ही हैं कि हमारी जो ट्रेकिया होती है, ब्रोंकस होती है, वहां पे क्या होता है, म्यूकस की सिक्रीशन होती है। और वो म्यूकस की सिक्रीशन होते रहना भी बहुत जरूरी है, क्योंकि वो एज ए लुब्रिकेंट की तरह भी काम करती है। और आपको पता ही है म्यूकस सिक्रीशन के लिए कौन से सेल्स होते हैं, गोबलेट सेल्स होते हैं। तो वो क्या करते हैं, उस सिक्रीशन को बनाए रखते हैं ताकि हमारे वहां पे लुब्रिकेशन बनी रहे ट्रेकिया में, ब्रोंकस में। चलिए आगे देखते हैं टाइप ऑफ कफ के बारे में। कौन कौन सी टाइप होती है। सबसे पहले होती है प्रोडक्टिव कफ। प्रोडक्टिव कफ, इसको कहते हैं वेट कफ विद स्पुटम। लाइक जो बलगम निकलती है हम कह सकते हैं, दैट इज वेट कफ विद स्पुटम। एसोसिएटेड विद स्पेसिफिक कफ होती है ये, और इसको हम यूजफुल कफ भी कहते हैं। प्रोडक्टिव कफ को हम यूजफुल कफ भी कहते हैं। आगे आती है नॉन प्रोडक्टिव कफ। नॉन प्रोडक्टिव कफ जो होती है दैट इज ड्राई कफ। आपने देखा होगा कभी सूखी खांसी हो जाती है या बलगम वाली खांसी होती है, तो सूखी खांसी को हम कहते हैं नॉन प्रोडक्टिव कफ। ये कुछ प्रोड्यूस नहीं कर रहा, इसको हम ड्राई कफ विद नो स्पुटम कहते हैं। और ये नॉन स्पेसिफिक होती है, कोई डिसीज स्पेसिफिक एसोसिएशन इसकी नहीं होती। और इसको हम यूजलेस कफ भी कहते हैं। देखिए प्रोडक्टिव कफ को हम क्या कह रहे थे, स्पेसिफिक कह रहे थे, क्योंकि वो क्या थी, डिसीज स्पेसिफिक थी। जो टीबी होता है उसमें भी क्या होता है, प्रोडक्टिव कफ होती है। ड्राई कफ जो होती है किसी डिसीज की स्पेसिफिक नहीं होती, कोई भी डिसीज स्पेसिफिक कफ ये नहीं होती। उसके बाद क्लासिफिकेशन की बात करते हैं। सबसे पहले आते हैं फेरेंजियल डिमल्सन, जिसमें आती है लोजेंजिस, कफ ड्रॉप्स, लिंटस कंटेनिंग सिरप, ग्लिसरीन और लिकोराइज। ये क्या होते हैं, बेसिकली सूदिंग इफेक्ट देते हैं, इन्फ्लामेशन को कम करते हैं। जो भी हमारे एयर पैसेज में, ट्रैकिया में जो भी क्या बोलते हैं कि सॉरी इन्फ्लामेशन हो रही है, इरिटेशन सी हो रही है, तो वहां पे ये सूदिंग इफेक्ट देते हैं। ग्लिसरीन हो गया, लिकोराइस हो गए, लोजेंजिस हो गए, और इन्फ्लामेशन को भी कम करते हैं ये। उसके बाद एक्सपेक्टोरेंट्स आते हैं, इनको म्यूकोकाइनेटिक्स भी कहते हैं। म्यूकस की सिक्रीशन या फिर म्यूकस की सिक्रीशन को कम करना, म्यूकस की मूवमेंट में जो रिस्पॉन्सिबल होते हैं उन्हें हम एक्सपेक्टोरेंट्स कहते हैं। एक होते हैं ब्रोंकियल सिक्रीशन एनहांसर, जो ब्रोंकस की सिक्रीशन को एनहांस करते हैं। उसमें आते हैं गुइफेंसिन, वसाका, सोडियम और पोटेशियम सिट्रेट, जो ब्रोंकियल सिक्रीशन को एनहांस करते हैं। और दूसरे म्यूकोलाइटिक्स, ब्रोमोहेक्सिन, एम्ब्रोक्सिल, एसिटाइल सिस्टीन, कार्बोसिस्टीन, ये क्या करते हैं, म्यूकोलाइटिक्स होते हैं, एक्सपेक्टोरेंट्स होते हैं ये, जो म्यूकस की सिक्रीशन को कम करते हैं। उसके बाद एंटीटसिव, दैट इज कफ सेंटर को सप्रेस करने वाले। मैंने पहले ही बताया कि कफ सेंटर कहाँ पे होता है, हमारे ब्रेन के मेडुला पार्ट पे होता है। तो कफ सेंटर को ये क्या करते हैं, सप्रेस कर देते हैं। अगर कफ सेंटर सप्रेस हो जाएगा तो कफ इंड्यूस नहीं होगी। तो इसमें आते हैं सबसे पहले ओपियोइड्स, जिसमें कोडीन, फेल्कोडीन्स होते हैं। नॉन ओपियोइड्स, जिसमें डेक्स्ट्रोमोर्फेन, क्लोरफेंडिनॉल होता है, और एंटी हिस्टामिनिक ड्रग्स आती हैं। एंटी हिस्टामिनिक ड्रग्स आपको पता ही है कि ये क्या करती है, एलर्जिक रिस्पॉन्स को कम करती है। इसमें क्लोरफिनड्रामिन, डाइफेनहाइड्रामिन, प्रोमिथाजीन, ये सब ड्रग्स आती हैं। उसके बाद कुछ एडजुवेंट एंटीटसिव ड्रग्स भी होती हैं, लाइक साल्बुटामोल, टर्बुटालिन, जिसको ब्रोंको डायलेटर भी कहते हैं। ये क्या होते हैं, ब्रोंको डायलेटर होते हैं। आपको याद हो तो इनको हम अल्फा एड्रिनर्जिक एगोनिस्ट भी कहते हैं, क्योंकि ये एक साथ में एंटीटोसिव एजेंट्स भी होते हैं और ब्रोंको डायलेटर भी होते हैं। चलिए आगे देखते हैं फेरेंजियल डिमल्सेंट्स। ये क्या करते हैं, सूदनिंग द थ्रोट एंड रिड्यूस द एफरेंट इम्पल्स from the inflamed irritant mucus, thus provide symptomatic relief in dry cough arising from throat। तो ये क्या करते हैं, सिम्टोमेटिक रिलीफ प्रोवाइड करते हैं। जो भी हमारी ड्राई कफ से इंड्यूस हुई है उस कफ को ये कम करते हैं और सूदिंग इफेक्ट देते हैं। साथ में एक्सपेक्टोरेंट्स, इनको म्यूकोकाइनेटिक्स कहते हैं, जैसा मैंने बताया पहले ही। ये क्या करते हैं, इंक्रीज करते हैं ब्रोंकियल सिक्रीशन को एंड रिड्यूस इट्स विस्कोसिटी, फैसिलिटेटिंग इट्स रिमूवल द कफिंग, रिमूवल बाय कफिंग। ये एक्सपेक्टोरेंट्स हैं जो म्यूकस की सिक्रीशन या म्यूकस की मूवमेंट में रोल प्ले करते हैं, जिसके अंदर ब्रोंकियल सिक्रीशन एनहांसर आते हैं और ब्रोंकियो
जो म्यूकोलाइटिक होते हैं दोनों आते हैं, या तो उनकी सिक्रीशन को इंक्रीज कर देंगे या फिर कम कर देंगे। तो इनसे क्या होता है कि ब्रोंकियल सिक्रीशन इंक्रीज हो रही है और उसकी विस्कोसिटी को कम कर देंगे बाय रिमूवल बाय इट कफिंग। तो कफिंग की प्रोसेस के थ्रू उसको कम भी कर देंगे। देखिए कफ का जो प्रोसेस और मैकेनिज्म है बहुत ही सिंपल है। इसके अंदर जो ड्रग्स यूज हो रही है इनका जो प्रोसेस है, जो मैकेनिज्म ऑफ एक्शन है, वो मैं आगे डिस्कस करूंगा अलग अलग टॉपिक्स में, क्योंकि एंटी हिस्टामिनिक में पहले डिस्कस कर चुका हूँ। उसके बाद अल्फा एड्रिनर्जिक ब्लॉकर्स में डिस्कस कर चुका हूँ, एनसेड्स में आगे डिस्कस कर चुका हूँ, ओपियोइड्स हैं वो मैं आगे डिस्कस करने वाला हूँ। तो इसके कुछ एज इट इज मैकेनिज्म ऑफ एक्शन या कुछ एज इट इज प्रोसेस नहीं है, ये एक स्पेसिफिक था। इसीलिए मैंने इनकी फार्माकोलॉजिकल एक्शन जो है इन ड्रग्स का नहीं डाला है, क्योंकि वो ऑलरेडी हम लोग स्टडी कर चुके हैं। So friends, it's all about today's topic. If you have any query with today's topic, please comment and please subscribe my channel Study Bharati. Thank you so much. Bye bye.